आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। छोटों को बहुत बहुत आशीर्वाद। दिवाली और भाई दूज की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। परमात्मा आपके घरों में सुख, समृद्धि और उन्नति की राहत मिले। आज मैं आपको एक ठग के बारे में बताना चाह रही हूँ। ठग के नाम से ही आप पहचान गए होंगे मैं किसके विषय में बोलना चाह रही हूँ। रशिया में 1917 की बात है, जब लेनिन नाम का एक ठग आया था। उसने लोगों को, किसानों को, मज़दूरों को, जो और व्यापारी थे, उन सबको बताया कि तुम्हारी गरीबी का कारण यहाँ का राजा और रानी है, और अगर तुम इसको मार दोगे, राजा और रानी को, तो आपको खुशहाली आ जाएगी, आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी, आपको फ्री में पानी मिलेगा, फ्री में बिजली मिलेगी, फ्री में खाना पीना मिलेगा। जनता उसकी बहकाई में आ गई और उन्होंने अपने राजा और रानी को मार दिया। ये हमारा एक सच्चा इतिहास है जो रशिया में हुआ। और उसके बाद जिसने भी जब वो चीज़ें नहीं मिली तो उसका विरोध हुआ और ये कहकर उनको मार दिया गया, ये किनारे लगा दिया गया कि ये सब उस राजा के वफादार थे, इसलिए इनको मारा गया। करते करते ऐसा हुआ कि वहाँ की आधी आबादी उस लेनिन नामक ठग ने ख़त्म कर दी। हमारे देश में भी एक ठग घूम रहा है आजकल। वो गुजरात और हिमाचल में घूम रहा है, क्योंकि दो राज्यों के लोगों को वो बेवकूफ़ बना चुका है फ्री पानी और बिजली के नाम पर। हम दिल्ली में रहते हैं और दिल्ली की स्थिति ये है यहाँ पर कि हमारे लिए सांस लेने के लिए हवा भी नहीं है। हम सांस नहीं ले पा रहे, जिस कारण से मैं ये वीडियो बनाने को मजबूर हुई कि मैं आप लोग वोट देने जा रहे हैं, आपसे किसी को भी वोट दें, इस ठग से बच कर रहें। ये ऐसा ठग है जो अपने आप को कृष्ण का अवतार मानता है। सारी समस्याएं इसकी जेब में हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये व्यक्ति इस लायक है ही नहीं कि इसको एक गली की भी चौकीदारी दी जा सके। तो इससे बच कर रहें। कुछ फ्री में नहीं मिलेगा, सिवाय आपकी जो नदी है, जो नदी तट हैं, उसको देखो और यमुना को आकर देखो आप, तो आपको अंतर दोनों में पता लगेगा, दिल्ली में क्या है और आपके गुजरात में क्या है। तो बस इतनी ही प्रार्थना है, जब आप वोट देने जाएं तो ज़रूर इस बात पर विचार करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे सुनने के लिए। ओम शांति।